हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप सबका हमारे चैनल मिस्टर क्रेजी जीके में। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं टॉय कार। तो ये कार बनाना बहुत ही आसान है और आप अपने घर में बड़े ही आसानी से बना सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें और बनाएं टॉय कार। और फ्रेंड्स, आप लोग वीडियो देखते हैं लेकिन लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जो भी चैनल में नए सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि हम आपके लिए इस तरह से अमेजिंग वीडियो लाते रहें। तो चलिए वीडियो करते हैं फटाफट स्टार्ट। फ्रेंड्स, हमारा टॉय कार बन के हो गया है रेडी। लेकिन ये देखने में लग रहा है स्पोर्ट कार की तरह, लेकिन फ्रेंड्स स्पोर्ट कार जो वो चलता है मशीन से और ये चलेगा रबड़ से, इसलिए हम इसे टॉय कार बोलेंगे। तो चलिए अब इसे चला के हम लोग देखते हैं।